आप जानते हैं कि एक कश्मीरी सेब आपकी सेहत को दवा बना सकता है। कुदरत की इस नेमत में छपी है शिफा, ताकत और लंबी जिंदगी। कश्मीर की वादियों में अलिफाग्नि वाले सेब सिर्फ फल नहीं बल्कि कुदरत की मुकम्मल दवा है। ये सेब केमिकल से पाक, खालिस और ग़िज़ाइयत से भरपूर होते हैं। कश्मीर के सेब एंटीऑक्सीडेंट से भरे होते हैं जो जिस्म को बीमारियों से लड़ने की ताकत देते हैं। रोज़ाना एक सेब खाने से कोलेस्ट्रॉल कम होता है, दिल मजबूत रहता है और खून की रवानी बेहतर होती है। ये सेब दिमाग को तेज करते हैं, याददाश्त बेहतर बनाते हैं और ज़हनी दबाव कम करते हैं। कम कैलोरीज और ज़्यादा फाइबर की वजह से ये सेब वज़न घटाने और शुगर कंट्रोल में मदद देते हैं। कश्मीर के सेब जिल्द को कुदरती चमक देते हैं, झुर्रियाँ कम करते हैं और खूबसूरती बढ़ाते हैं। याद रखें, एक सेब रोज़ाना बीमारियों से दूरी हमेशा।